अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज जन्नत की किचन में बन रही है तुरई की सब्ज़ी। तुरई मैंने आधा किलो लिए, इसको गोल काट लिया है। 2 टमाटर लिए हैं, 1 प्याज ली है, 4-5 हरी मिर्चें ली हैं बड़ी। मसालों में हाफ़ टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई मिर्चें, हाफ़ टी स्पून पिसी मिर्चें, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून नमक। एक पतीली में 1 खाने का चम्मच हमने तेल लिया है और प्याज इसमें ब्राउन कर लेंगे। प्याज को अच्छी तरह से हम ब्राउन कर लेंगे। जब प्याज ब्राउन हो जाएगी लाइट ब्राउन, तो इसमें हम लहसुन ऐड कर देंगे। 2 जवे मैंने यहाँ पे लहसुन के लिए हैं, इसको हम ब्राउन कर लेंगे प्याज के साथ। प्याज का रंग ब्राउन हो चुका है। अब इसमें मसाले ऐड कर देंगे। टमाटर, हरी मिर्च ऐड कर देंगे। इसको थोड़ा सा भून लेंगे मसाले को अच्छी तरह से। वन फोर्थ कप इसमें मैंने पानी ऐड किया है। ज़्यादा पानी ऐड नहीं कीजिएगा, सिर्फ मसाला भूनना है। मसाला अच्छी तरह भुन चुका है। इसमें तुरई ऐड कर देंगे जो हमने गोल काटी थी। और इसको ढक्कन लगा के 10 मिनट तक पकने देंगे। मज़ेदार तुरई की सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। मेरी रेसिपी देखिए, ट्राई कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।